तो आज हम आए हैं नेहरू प्लेस अपना पीसी बिल्ड कराने फ्रॉम जनरेशन नेक्स्ट, जो कि गीगाबाइट का एक ऑफिशियल स्टोर है। तो ये बहुत ही ओपी स्टोर है यार। मैं को आपको इसके अंदर का लुक दिखाना चाहता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कितना ओपी यहाँ पे पूरा सेट कर रखा है इन्होंने अपने स्टोर को, और ये बहुत ही कमाल का स्टोर है। सो दिस वॉज द गाइड जिन्होंने हमारी हेल्प करी है पीसी बिल्ड करने में। सो मैं जल्दी से आपको कंपोनेंट्स का ओवरव्यू दे देता हूँ। तो हम यूज़ कर रहे हैं Ryzen 5 3600। सो ये जो होने वाला बेस्ट पीसी बिल्ड होने वाला है। एक डिटेल्ड वीडियो उसके बाद आएगी, बट अभी मैंने एक छोटा सा वीडियो दिया है कि मैंने कौन कौन से पार्ट यूज़ कर रहे हैं। आपको डिटेल्ड वीडियो बाद में मिल जाएगी। सो हमने यूज़ कर Ryzen 5 3600 विद Aino 3D की GTX 1660 सुपर में। आपको अगली वीडियो में बताऊँ कि ये सारे पार्ट्स में यूज़ कर रहे हैं, बस ये मैंने शॉर्ट में आपको बताया है। यहाँ पर हमने वही नॉर्मल 6GB की 8GB की 2 स्टिक कौन से वेंजियंस जो भी है यार ये तुम्हारी। फिर हमने मदरबोर्ड यूज़ करा है B450M DS3H नॉन वाईफाई। यार लैन से काम हो जाता है, वाईफाई की मेरे को ऐसा सच कोई ज़रूरत थी नहीं। सो काम बन गया। फिर बात आती है हार्ड डिस्क की। तो हमने हार्ड डिस्क यूज़ करी वेस्टर्न डिजिटल की ही 1 TB की हार्ड डिस्क, जो 200-700 नॉर्मल हार्ड डिस्क होती है ब्लू वाली, सबको ये लगाते हैं 2700 रुपये की आ जाती है। और SSD में हमने यूज़ करी 120GB की गीगाबाइट के SSD। जो जितने भी प्रोडक्ट है आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर आपको सबका बेस्ट बाय लिंक ईजिली मिल जाएगा। फिर हमने यूज़ करी कॉर्सएयर की VS550, जो कि 550 वाट की कराई कौन सी सर्टिफिकेशन की थी, और ये सब जाएगा एनटेक NX 200 में। सो अब बात आ जाती है बिल्ड की। सबसे सिंपल होता है यार बिल्ड करना। सो यहाँ पे सिंपल CPU को अलाइन करो और उसको रख दो, जो कि यार सभी को पता है कैसे करना होता है। अब तो बहुत कॉमन हो चुका है क्योंकि इतनी ज़्यादा वीडियोज़ है यूट्यूब पे, सभी को पता है कि कैसे क्या करना है। सो यहाँ पे हमारे ब्रैकेट्स लग चुके हैं, और ब्रैकेट लगने के बाद यहाँ पे हम सब अपने CPU पे जो भी होता है नॉर्मल यार फ़ैन वैन लगाना है और कुछ नहीं है। नीचे एक शील्ड लगती है जो कि फ़ैन को स्टेबल करने के लिए होती है। उसके ऊपर से एक फ़ैन को इंस्टॉल करना होता है, 4 स्क्रू टाइट करने होते हैं और लग गया तुम्हारा फ़ैन। इतना सिंपल होता है। यहाँ पे देख लो यार कैसे स्क्रू टाइट होते हैं। अब ये भी बताना पड़ेगा तो बहुत ही बुरी बात है। स्क्रू टाइट तो यार हर किसी को करना आता है यार, सिंपल सा होता है यार। एक 4-5 स्क्रू होते हैं, उनको टाइट करो, बन गया CPU यार, PC तुम्हारा। गेमिंग PC बनाना कोई इतना हार्ड काम थोड़ी है। जो हमारे केस में अब इसको सबको फिट करना है। और यहाँ पे हमने घुसेड़ दी है 2 8GB की रैम, डुअल चैनल में चलाएंगे, सबको पता है। यहाँ पर आ गई पावर सप्लाई, जो कि केस के अंदर जाएगी। केस के अंदर पावर सप्लाई को फिट करने के बाद ये स्टैंड ऑफ ज़रूर लगा लेना, जो मदरबोर्ड को केस से ऊंचाइयाँ दिलाते हैं और उसे आसमानों की ऊंचाइयों में पहुँचाते हैं। बहुत लोग ये लगाना भूल जाते हैं, फिर उन्हें बड़ी दिक्कत होती है। सो ये लगा लेना भाई पहले ही, वरना बाद में बहुत दिक्कत हो जाएगी तुम्हें, क्योंकि कुछ नट लगा दिए फिर होगा अरे नट का लगाने, फिर तुम्हें फिर से सब कुछ निकालना पड़ेगा। आयु शील्ड में इसको करो अलाइन और लगा दो। इसके बाद हार्ड डिस्क एंड SSD की बारी थी, तो हमने हार्ड डिस्क को लगा लिया कुछ इस तरीके से। यहाँ पे कुछ वो मतलब नट वट का काम नहीं था, और यहाँ पे बस सीधे ड्रैग एंड ड्रॉप तो नॉर्मल होता है यार, ड्रैग कर दो उसके अंदर। सो यहाँ पे हमारी हार्ड डिस्क और SSD भी लग गए। मैं कह रहा हूँ यार डिटेल वीडियो आपको बाद में मिलेगी, बस ये तो मैंने जल्दीबाजी में तुम्हें बता दी क्या क्या करवाया था मैंने नेहरू प्लेस से। सो यहाँ पे केबल मैनेजमेंट हो रहा है, सारी केबल्स को लगाया जा रहा है। ये फ्रंट IO की केबल बड़ी गंदी होती है, इनको बहुत तमीज़ से लगाना पड़ता है, बहुत डेडिकेटेड भी होती हैं और बहुत ही मुश्किल तो नहीं कहेंगे। चलो अब ग्राफिक कार्ड लगा लेते हैं यार। ग्राफिक कार्ड हमने यूज़ करा Aino का 1660 सुपर, जो आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे थोड़ी केबल मैनेजमेंट बताई बुझी हुई रही है। सो केबल मैनेजमेंट मेरे में बहुत बढ़िया करा इन भैया ने। मैंने कि घर आगे कुछ और काम भी करा था, तो यहाँ पे पूरा केस हो चुका है तैयार। साइड पैनल लगा दिया गया है, और यहाँ पे पन्नी तो घर आ गई छुटाई के, और एक्रेलिक टैप पड़ लेंगे क्योंकि यार मेरे को ट्रैवल करके बहुत दूर लाना था। सो यहाँ पे लग गए हमारे चारों, और यहाँ पे जल गई LED नाइस। अंदर सारे कंपोनेंट वाज वर्किंग फाइन। पहली बार मैं करा इससे पोस्ट, तो पोस्ट करके ये चेक कर रहे थे कि कैसा वर्क कर रहा है या नहीं। सो वो बस GPU पोस्ट कर रहे थे, और जो मदरबोर्ड जो मेन पोस्ट होता है वो मैंने घर आके करा था, क्योंकि मैंने चाहा कि बायोस में कोई दिक्कत है। मैंने कहा कि भैया अपना चेक कर लो कि सारे कंपोनेंट लगे या नहीं। सो उन्होंने सब कुछ चेक करने के लिए यहाँ पे HDMI लगा के देखी, और उन्हें पता लगे कि क्या भाई क्या सही था क्या गलत था। उन्होंने अपने हिसाब से कुछ कर दिया। तो दिस वॉज द कंप्लीट बिल्ड। फिर हम नेहरू मार्केट से कर दिए एग्जिट। यार डिटेल वीडियो बाद में मिल जाएगी, सब्सक्राइब कर लेना है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।